ये दोनों भाई छत्तीसगढ़ से थे, इन दोनों भाई ने सब्सक्राइब किया। दो अपना ताड़ी वीडियो बात है, नाम दसो नहीं अपना। यहाँ पर 4 सब्सक्राइबर अपने मिल चुके हैं, बहुत अच्छा लगा आपसे मिलकर। क्या नाम है आपका? साहिल। तो इन भाइयों ने सारे ने सब्सक्राइब किया मेरा चैनल। तो मिशन चैनल के सब्सक्राइबर्स का आज है डे 2। तो आज की लोकेशन फिर से है हमारी अमृतसर रेलवे स्टेशन, तो देख ही सकते हो आप। तो अमृतसर लोकेशन मैंने इसलिए चूज़ की कि क्योंकि हर एक स्टेट के यार यहाँ पर हर एक स्टेट के लोग हमको देखने को मिलते हैं, उनसे बात करने को मिलती है। तो इसलिए फिर मैंने वाला यार अमृतसर स्टेशन ही बेस्ट है। तो 2-3 दिन हम अमृतसर स्टेशन रखेंगे, फिर उसके बाद जाएंगे और आगे की ओर अमृतसर से बाहर जाएंगे। तो चलते हैं। 11:55 पे निकलेगी ना ये गाड़ी? 12 बजे। ये गाड़ी छोड़ो ना यार। यूट्यूब चलाते हो? यूट्यूब चलाते हो? यूट्यूब सब्सक्राइब कर दो मेरा चैनल, मैं ब्लॉगिंग करता हूँ। मेरा वीडियो पहले सब्सक्राइब तो कर दो आप भी। अपने निर्धारित समय 15:10 पर प्लेटफॉर्म क्रमांक 3 से जाएगी। आपका चैनल लगाओ, नेट ऑन कर लो। कल आपकी वीडियो आएगी यूट्यूब। कौन सा वीडियो बनाते हो? ब्लॉगिंग करता हूँ मैं, ट्रैवल की, घूमने जाता हूँ ना इधर उधर। ये देखो अभी मैं वीडियो डाल कर आया हूँ। अभी वीडियो डाली है मैंने। लाइक करो, सब्सक्राइब करो, सारा सब्सक्राइब कर देंगे। ये देखो ना, देख लो ना पहले वीडियो। फिर इसके बाद मैं ट्रैवल करता रहता हूँ, कभी इधर कभी इधर। आप भी कर दो। चलो एक बार वीडियो बना, फिर हम लोग भी बताएंगे। बना देते हैं हम लोग का भी वीडियो बना के डाल दो ना। तुम्हारा डल गया? ये देखो बन रहा है वीडियो, मेरे मोबाइल में बन रहा है। 1, 2, 4, 9, 8 शान पंजाब एक्सप्रेस अमृतसर। कहाँ से हो? छत्तीसगढ़। ये भाई मिले आप भी? ये दोनों भाई मिले, 1 और 2 छत्तीसगढ़ से हैं भाई। तो इन दोनों भाइयों ने सब्सक्राइब किया है हमारा चैनल। ये देखो शान पंजाब एक्सप्रेस फ्रॉम अमृतसर टू। हाँ सब्सक्राइब कर लो। कल आपकी वीडियो आएगी, यहीं पर चेक कर लेना, ठीक है? कल चैनल खोल के ना आप चेक कर लेना। या नोटिफिकेशन ऑन कर दूँ मैं? नोटिफिकेशन ऑन कर देता हूँ ना। ये वीडियो अपलोड करना, ठीक है भैया? कल करेंगे, कल रोज़ होता है, रोज़ का रोज़ अपलोड होता है, रोज़ का रोज़ करा जाएगा ना फिर? कल आ जाएगा। ये दोनों भाई छत्तीसगढ़ से थे, इन दोनों भाई ने सब्सक्राइब किया। कहाँ से? कहाँ से? अमृतसर से। मोबाइल है आपके पास? यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करोगे? मेरे पास खराब है मोबाइल। आपकी वीडियो आएगी, नहीं करोगे? नहीं, आपकी कल वीडियो आएगी ना। ये देखो वीडियो शूट हो रही है आपकी। उस भाई ने तो मना कर दिया चैनल सब्सक्राइब करने। कैसे हो भाई? ठीक हो? मोबाइल है आपके पास? यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करोगे? मैं ब्लॉगिंग करता हूँ। ब्लॉगिंग करता हूँ ना मैं। ना भाई हमारे पास नहीं टाइम। नहीं करोगे? नहीं करोगे सब्सक्राइब? क्या करना है भाई, बोलो तो। चैनल को सब्सक्राइब कर दो बस मेरे। मुझे क्या मिलेगा? आपकी वीडियो आएगी यूट्यूब पे। आपकी वीडियो आएगी यूट्यूब पे। हमें नहीं चाहिए। नहीं चाहिए? हम तो चाय बेच ले भाई, मैं सही चाय बेचा। तो भाई आपने पीछे देखा है कि जैसे अभी मैं ट्रेन में गया था ना भाइयों के पास सब्सक्राइब करने के लिए, तो उनके पास गया तो उन्होंने साफ साफ इनकार कर दिया और बहुत ही रफली बोले। लेकिन मैंने उनको कुछ नहीं बोला। मैंने कहा चलो यार जो होगा। तो आपको क्या, आपको लगता है कि सब्सक्राइब करवाना आसान है? किसी के पास जाएंगे और ऐसे ही वो सब्सक्राइब कर देगा? लेकिन नहीं यार, बहुत कुछ सुनना पड़ता है फिर जाके वो सब्सक्राइब करता है, और बहुत ही स्ट्रगल करना पड़ता है यार। जैसा मैंने सोचा था, इसको चुप होने दो पहले। जैसा मैंने सोचा था कि चलो अब मैं सब्सक्राइब करूंगा, अपने 10K फैमिली कंप्लीट करूंगा, 10K मिशन जो अपने आप से लिया है वो मैं कंप्लीट करूंगा। लेकिन मुझे लगता है कि मेरे से नहीं हो पाएगा। लेकिन फिर भी मैंने 1 महीने का टाइम लिया है। 1 महीने तक मैं अपने सब्सक्राइबर कंप्लीट करने की पूरी कोशिश करूंगा। मिस्टर MR स्पेस डॉट नहीं, स्पेस 1XYZ।
ਤੇ ਕਰ ਲਓ, ਤੁਹਾਡੀ ਵੀਡੀਓ ਹੋ ਜੂਗੀ, ਕਰ ਲਓ ਕਾਲ ਤੇ ਕਰ ਲਓ, ਉਹ ਕੋਈ ਫਿਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਨੋਟੀਫਿਕੇਸ਼ਨ ਆ ਜੂਗਾ ਨਾ ਤਾਂ। ਹੁਣ ਨਾਮ ਦੱਸ ਦਿਓ ਆਪਣਾ, ਤੁਹਾਡੀ ਵੀਡੀਓ ਬਾਅਦ नाम दसो नहीं अपना। पप्पू के पापा हैं हम। हैं? पप्पू के पापा। कहाँ पे हो? कहाँ कितों दे? ब्यास ब्यास दे। ठीक है। हो व्लॉग बना रहे हैं, आ जाओ। नाम की ਤੁਹਾਡਾ? रंजोत सिंह। कितों दे रहने वाले? ब्यास। ब्यास दे। ਤੁਸੀਂ ਤੁਹਾਡਾ ਭਾਈ? आकाशप्रीत सिंह रंधावा। कितों दे? ब्यास दे। ब्यास दे भी। बाकी वो भी नाल ही है। इनलीगल काम करने में ना भाई जी। मेरे सब्सक्राइब कर देना, कर देने पक्का। वीडियो बनाइए ना। तो यार यहाँ पर 4 सब्सक्राइबर अपने मिल चुके हैं, तो इन्होंने 4 सब्सक्राइब किया। पहले कीजिए है प्लेटफॉर्म नंबर 5, 4 और 5 में देखो भीड़ ही नहीं है। ऐसे हो भाई, चैनल को सब्सक्राइब करोगे मेरे यूट्यूब चैनल को? ब्लॉगिंग करता हूँ मैं, आपकी भी वीडियो आएगी कल वाले ब्लॉग में। ये है मेरा चैनल, आपकी वीडियो भी आएगी कल। ये देखो, इसको ऑल पर कर लो ना, ये देखो ऐसे आपकी वीडियो भी आएगी कल। क्या नाम है आपका? अंश। आपके पास है फ़ोन, मोबाइल है आपके पास? एक और कर दो सब्सक्राइब। बहुत अच्छा लगा आपसे मिलकर। ठीक है भाई, ओके ओके। क्या नाम है आपका? साहिल। और कैसे हो भाई? ठीक हो? कहाँ से हो? कहाँ से हो? यूपी से। मैं ब्लॉगिंग करता हूँ यूट्यूब पे, चैनल को सब्सक्राइब करोगे मेरे? कर दो अभी, कर दो, आपकी वीडियो भी आ गई। नाम बताओ। मिस्टर 1XYZ। आपकी भी वीडियो आएगी, कर दो आप भी भाई। यूपी से हो? यूपी से। क्या नाम है आपका? अजय। ये मेरा चैनल, इसको ऑन कर लो ना। हाँ अभी आपको मिलेगा सर। ये देखो अभी भी मैंने वीडियो डाली है, ये आपकी भी ऐसे कल वीडियो डलेगी। ठीक है, आप भी कर दो भाई। क्या आप नहीं है फ़ोन? कर दोगे भाई, चैनल को सब्सक्राइब कर दोगे? यूट्यूब का सब्सक्राइब कर लो भाई, आप कर दो चैनल को सब्सक्राइब। यूट्यूब पे चैनल को सब्सक्राइब करोगे? ब्लॉगिंग के लिए इन्होंने भी किया है। यूट्यूब पे आपकी वीडियो आएगी, यूट्यूब पे मेरी। हाँ मैं ब्लॉगिंग करता हूँ ना यूट्यूब पे, इसीलिए मेरी वीडियो। बाकी वो तो मुझे मालूम है कि स्कैम बहुत हो रहे हैं आजकल, स्कैम तो बहुत हो रहे हैं, आपको ही मालूम है। सब्सक्राइब कर लो। ठीक है भाई, थैंक यू। ठीक है भाई, थैंक यू सब्सक्राइब करने के लिए। ओके भाई, तो इन भाइयों ने सारे ने सब्सक्राइब किया मेरा चैनल। यूपी से हैं भाई। कैसे हो भाई? ठीक हो? कहाँ से हो? कहाँ से लगा? क्या कहाँ की बात? मैं यूट्यूब पे ब्लॉगिंग करता हूँ, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करोगे आप? नहीं करोगे भाई? इन भाइयों ने तो मना कर दिया चैनल को सब्सक्राइब करने। तो 2:17 पर यहाँ पहुँचा था, 4:20 पर अभी मैं वापस जाने वाला हूँ। 10-12 सब्सक्राइबर हो चुके हैं आज के हमारे। तो अभी चलो चलते हैं घर। 2 घंटे के लगभग, 2 घंटे में हमारे 10-12 सब्सक्राइबर हो चुके हैं। तो कल कोशिश करेंगे कि ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें। बाकी मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में। चलो चलते हैं घर की ओर।